अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हमारे पास एक बाइक है CD70। इसके गियर में आवाज़ आ रही है। पहला गियर इसका कड़ कर रहा है, इसकी गरारी जो है ना जैसे टूट गई है। और तीसरे गियर में रगड़ की आवाज़ आती है और पहले गियर में कड़ की आवाज़ आती है। तो ये बाइक है, हमने स्टार्ट की हुई है, खोलने लगे इसे। तो मैंने सोचा कि आपको चेक करवा दूँ कि इसमें जो है ना वो आवाज़ कैसी आती है। तो हल्की सी रेस रखें भी, हल्की सी रेस, बस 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 इस तरह लगाते हैं ना गियर। रेस रखें, ये देखें, देखिए काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है। थोड़े दूसरे गियर में कोई आवाज़ नहीं आती, फिर तीसरे गियर में रगड़ की आवाज़ आती है। ये देखिए तीसरे गियर में रगड़ की आवाज़ आती है और चौथे गियर में जो है ना कोई आवाज़ नहीं आती। मतलब ये है कि इसके जो है ना गियर में मसला है। पहले गियर में ठीक है, छोड़। तो इसका इंजन खोल के चेक करेंगे, इसमें जो भी गरारियाँ टूटी होंगी, गरारियाँ चेंज करनी है और इसके गियर का काम करना है हमने। तो खोल लेते हैं, फिर आपको चेक करवाते हैं। दोस्तों फाइनली हमारा इंजन खुल गया है। अभी हम इसका गियर वगैरह इसका बाहर निकाल लेते हैं और फिर हमें पता चल जाएगा कि हमारी बाइक में पहले गियर में आवाज़ क्यों आ रही थी। तो ये देखिए जी, गियर हमारा बाहर आ गया है। और अगर हम देखते हैं पहले गियर की गरारी, तो ये देखिए यहाँ पे पहले ही हमें नज़र आ गया है। ये वाली शाफ्ट जो है हमारी काउंटर मेन शाफ्ट जो है हमारी, इसका ये दंदा टूटा हुआ है, मतलब ये टूटी हुई है यहाँ से। और तीसरे गियर की गरारियों का तो आपको पता है कि यहाँ पे ये जो तीसरे गियर की एक ये गरारी है, एक ये गरारी है। ये दोनों गरारियाँ जब ख़राब हो जाएं तो उनकी वजह से आवाज़ आती है। और बड़ी गरारी अगर पहले गियर वाली चेक करते हैं तो इसको भी साफ़ करके देखेंगे। अगर इसमें कोई दंदा टूटा होगा तो उसका पता चल जाएगा। बज़ाहिर हमें यहाँ पे नज़र नहीं आ रहा है कोई दंदा टूटा, लेकिन इसके सामने ये गरारी हमारी इस तरह शाफ्ट चलती रही है। तो इसके चलने की वजह से लाजमी बात है कि ये जो निशान है यहाँ पे डैमेज करते हैं, जो दंदा टूटा है, तो इसकी वजह से ये गरारी डैमेज हो जाती है। ये भी चेक करनी है। बाज़ औक़ात तो ये काउंटर शाफ्ट भी जो हमारी है ये भी टेढ़ी हो जाती है, तो ये भी हम चेक कर लेंगे। लगती है वैसे टेढ़ी थोड़ी बहुत। तो बाकी अभी हम जो है ना इसका इंजन का वाशिंग करनी है, इंजन को धोना है और धो के मज़ीद इनका सामने आ जाएगा कोई, अगर कहीं पे कोई मसला होगा गरारियों में तो वो भी हमने डिस्कस कर लेना है। इसके साथ इसके फिंगर अगर चेक कर लेते हैं, फिंगर भी जो है ना घिसे हुए हैं, कटे हुए हैं यहाँ से। तो अगर इस तरह के फिंगर घिसे रहें तो ये भी जो है ना गियर स्लिपिंग का मसला करते हैं, गियर स्लिप होने का ख़तरा हो जाता है। तो ये भी कोशिश करेंगे कि हम चेंज हो जाए। तो ये वॉश वगैरह करते हैं, इंजन वॉश करके फिर आपको दिखाएंगे इनका। दोस्तों फाइनली हमारा इंजन वॉश हो गया है। सारा जो काम हमने इसका करवाना था वो भी करवा लिया। इंजन को बिल्कुल फ्रेश कर लिया हमने वॉश करके। अभी हमने इसके अंदर से जो गरारी का मसला, गियर का मसला था वो हल करना है। तो यहाँ पे मैं चेक करवा दूँ। यहाँ पे हम 3 गरारियाँ तब्दील करने वाले हैं। एक ये बड़ी गरारी तब्दील होगी, इसके 1-2 दंदे डैमेज हैं, हमने बड़े गौर से देखे। ये जो हमारी मेन शाफ्ट टूटी थी उसकी वजह से ये इसके साथ जब टूट के चलता रहा है तो इसमें निशान आ गए। तो ये दोनों हमने शाफ्ट और ये चेंज करनी है। और ये दोनों तीसरे गियर वाली गरारियाँ तब्दील करनी है। ये तीसरे गियर में भी आवाज़ दे रहा था। तो ये 4 गरारियाँ तब्दील करनी है हमने। तो ये तीसरे वाली गरारियाँ हमारे पास ये वाली आ गई हैं। इसके साथ हमने जो है इसकी काउंटर शाफ्ट तब्दील करनी है। तो काउंटर शाफ्ट हमने यहाँ पे क्राउन की ले लिया और इसके साथ ये बड़ी गरारी है और इसके फिंगर भी हमने तब्दील कर दिए हैं। ये फिंगर भी इसके ख़राब थे, इनके ऊपर रगड़ आई हुई होती है। यहाँ पे ये वाली रगड़ थी जिसकी वजह से ये फिंगर हमारा गियर ख़राब करने का बायस बन सकते थे। तो इसलिए हमने ये भी तब्दील कर देने हैं। तो ये सारी की सारी चीज़ें तब्दील करनी हैं। तो इनमें हमने फिंगर फिट कर दी हैं। अब ये शाफ्ट जो है हमने ये वाली फ़िट कर लेनी है, जो हमारी मेन शाफ्ट है क्लच बक्से वाली। ये देखें, ये इजीली आपको 350-400 रुपये तक मिल जाएगी, कोई मसला नहीं है। अब इसको फिट कैसे करना है कि इसमें हमने ये वाली गरारी हमारी नीचे आ जाएगी सबसे पहले। ये देखें इस तरीके से। इसके ऊपर एक हमारी स्प्लाइन वाशर आएगी, ये वाली। इसके ऊपर हमारा एक लॉक आ जाएगा
ये वाला लाक थोड़ा सा हम टाइट करके लगाते होते हैं, हल्का सा टाइट कर लेना है ताकि लाक हमारा निकल ना जाए। बिल्कुल इजी फिट है, कोई इसमें मुश्किल वाली बात नहीं है। तो ये देखें जी, आराम से हमने इसको ज़्यादा चौड़ा नहीं करना है। ये हमारा लॉक लग गया है। अभी हमारी ये गरारी नहीं आ जाएगी तीसरे गियर वाली साइड से, हमने इसको नीचे रखना है। ये देखें जी, अब यहाँ पे एक लॉक होता है, वो लॉक आ जाएगा हमारा। लॉक को भी थोड़ा सा टाइट कर लेना है ताकि लॉक फिसल के निकल ना जाए कोई झटका वगैरह लगने से। तो लो जी, इस तरीके से। अब इसके ऊपर एक हमारी स्प्लाइंट वाशर आ जाती है। ये देखें जी, इसके ऊपर हमारी ये वाली गरारी आ जाएगी। अब यहाँ इस गरारी के ऊपर हमारी कोई वाशर नहीं होती है, इस साइड पे हमारी एक वाशर आती है। ये हम लगा देते हैं। ये दोनों एक ही साइज़ की वाशर होती हैं, सिर्फ बोर का फ़र्क होता है। ये देखिए जी, इसमें एक में बोर खुला है, एक का थोड़ा तंग है। जो खुले बोर वाली है इसमें आ जाएगी। ये देखें जी, इस तरीके से हमारी ये शाफ्ट जो है फिट हो जाती है। बिल्कुल इजी है, कोई मसला नहीं है इसमें। इसके बाद हम काउंटर शाफ्ट फिट कर लेते हैं। तो सबसे नीचे बुश आ जाता है इसका, बुश को इसमें फिट कर लेना है। बुश हमारा फ्री होना चाहिए। उसके बाद हमारी ये गरारी आ जाती है। इसके ऊपर हमारी एक स्प्लाइंट वाशर आती है, वो थोड़ी चौड़ी होती है वाशर। ये देखें, जो दूसरी वाशरें हमने लगाई हैं स्प्लाइंट वाशर, उनसे ये थोड़ी सी चौड़ी होती है। ये वाली वाशर हमारी जो काउंटर शाफ्ट में आती है, इस तरीके से। इसके ऊपर हमारा एक लॉक आ जाता है। लॉक को भी थोड़ा सा टाइट करना है। लो जी, यहाँ पे लॉक लग गया है और बड़ी गरारी हमारी फिट हो गई है। इसके ऊपर हमारी फिंगर वाली गरारी आ जाती है। ये वाली गरारियाँ हमने सारी चेक कर ली हैं, बाकी की गरारियाँ हमारी ठीक है। और ये देखें जी, अब यहाँ पे एक लॉक आ जाएगा। लो जी, ये हमारा लॉक लग गया। इसके बाद हमने इसके ऊपर ये वाली स्प्लाइंट वाशर लगानी है और इसके ऊपर आ जाएगी ये तीसरे गियर वाली गरारी। इसके ऊपर यहाँ पे एक वाशर आ जाती है, ये वाली वाशर है। और इसके ऊपर हमारी ये वाली टेपर वाली गरारी आ जाएगी। टेपर साइड हमने नीचे की तरफ रखनी होती है, इस तरीके से। और ये वाशर ऊपर आ जाएगी। इस तरीके से हमारा गियर कंप्लीट फिट हो गया है। अभी हमने फिंगर के अंदर, गियर शिफ्टर ड्रम के अंदर इसे लगाना है। तो यहाँ पे नीचे वाला जो फिंगर है ये हमारा काउंटर शाफ्ट में लगता है, ऊपर वाला है जो हमारा मेन शाफ्ट में लगता है। तो इस तरीके से हमने पहले काउंटर शाफ्ट लगानी है और इसके बाद हम लगा देते हैं ये वाली मेन शाफ्ट। ये देखिए जी, गियर हमारा फिट हो गया है। आयल हमने पहले से लगा लिया है। आयल ज़रूर लगा लेना है ताकि कोई बेरिंग जो है वो जाम ना हो जाए। तो ये देखें जी, यहाँ पे हमारा जो गियर है वो फिट हो गया, बिल्कुल बेआवाज़ चल रहा है। इसके बाद हमने इसमें क्रैंक ले आनी है। लो जी, क्रैंक पैकिंग लगा के हमने अब इसकी मुकम्मल फिटिंग करनी है। फिटिंग करके मुकम्मल फिर आपको इसका गियर वगैरह लगा के चेक करवा देंगे कि इसकी साउंड, अब हमारा साउंड का मसला जो है वो हल हो गया है। जो गियर में आवाज़ें आ रही थी, गियर में शोर कर रही थी, या गियर में जो है ना कुछ गियर फंस रहे थे, तो ये सारे मसले हमारे अब इंशाल्लाह हल हो जाएंगे इसमें। दोस्तों, फाइनली हमारा इंजन जो है मुकम्मल हो गया है। अब बाइक को हमने स्टार्ट कर लिया है। किक लगाएं, अभी गियर लगा के इसकी जो है आवाज़ भी चेक करवा देते हैं। पहले तो ये देखें कि इंजन जो है बहुत स्मूथ है हमारा, बिल्कुल आवाज़ साफ़ सुथरी है। अभी गियर लगा के चेक कर लेते हैं कि गियर हमारा जो है ना लगाने से कोई किसी किस्म की आवाज़ नहीं आ रही है। अब थोड़ा सा दबाव दे के देख लेते हैं, गियर लगा के क्लच दबा के थोड़ा ज़ोर लगा के चेक करें भाई। देखें, गियर लगा के ब्रेक दबा रहे हैं तो कोई आवाज़ नहीं है, बिल्कुल ठीक है। तो इस तरीके से हमारी बाइक जो है ये कंप्लीट हो गई है। यानी जो गियर की साउंड थी या इसमें जो नुकसान हुआ था अंदर गियर टूटने की वजह से, तो इस तरीके से हमने इस मसले को हल किया। तो दोस्तों, यही थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है वीडियो आपको अच्छी लगेगी।
वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करके दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में, इजाज़त चाहते हैं, अल्लाह हाफिज़।